अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि जानते हैं आपका दोस्त मुबशिर, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही क्या लेके कमाल की वीडियो लेके आया हूँ। इसमें मैं आपको रिव्यू करवाऊँगा 2019 मॉडल 70 जो कह लें कि 2021 जैसी हैं। और जो भाई मेरे चैनल पे न्यू है, जिन्होंने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया, वो मुझे सब्सक्राइब कर दें, बेल के बटन पर हल्का सा पुश कर दें, जो कि तमाम आने वाली वीडियो मेरी आप भाइयों तक पहुँच सकें। और जो जिस भाई को मेरी ये वीडियो अच्छी लगे वो मुझे कमेंट्स में रब्ता भी कर सकता है और शॉप पे भी आ सकता है जिस शॉप पे ये बाइक खड़ी है। मैं आपको बता रहा था कि 2019 मॉडल बाइक ये अभी मैं आपको सारी रिव्यू करवाऊँगा। 2019 मॉडल बाइक ये देखें जी, टोटल जेन्युइन बाइक है, 2019 मॉडल है, लेकिन कह लेंगे ऐसे है जैसे 2021 मॉडल है, बिल्कुल नीट एंड क्लीन है। ये देखें जी, इंजन इसका देखें और ये टैंकिंग डब्बे भी देखें, लश हैं, ब्लैक कलर में गाड़ी है। ये देखें 11,000 किलोमीटर चली हुई है। शॉपर्स वगैरह भी लगे हुए हैं इसे। इसके ये टायर चेक करें, बहुत ही कमाल गाड़ी है। जिस भाई को कह लेंगे ये गाड़ी चाहिए हो वो मुझसे रब्ता कर सकते हैं और कमेंट्स में मैसेज भी कर सकते हैं। मैं अभी आपको ये साइड भी इसकी रिव्यू करवाता हूँ। ये देखें जी, टोटली जेन्युइन गाड़ी है। ये देखें, ये चेक करें, जिस भाई ने 2021 मॉडल लेनी हो वो ये ले सकता है, बिल्कुल 2021 मॉडल जैसी है बाइक। ये देखें, ये भाई इसका मांग रहे हैं 58,000 मांग रहे हैं, 52,000 रुपया मांग रहे हैं, लेकिन गाड़ी भी बिल्कुल ओके है, कोई गाड़ी का काम शाम नहीं होने वाला। वो टोटल यानी ये देखें, इसके टैंकी डब्बे भी शीशे भी लगे हुए हैं।